Regards from Arya Institute of English Medium. Now we are going to start with chapter number 4, that is a quadratic equation. This chapter is a very important for a higher studies also. Here in chapter number 2 we have learned about a part that is called as a polynomial. In that we have seen about a quadratic equation. So the condition for that is a standard form. Agar hum likhna chahte hain, then it should be in the form of ax square plus bx plus c is equal to 0, where a should not be equal to 0. Agar a 0 ho jata hai, suppose I am keeping a o 0 o here, then agar main multiply karunga, then this part is going to become 0, then equation becomes only this part. So it is not a quadratic equation. This is called as a standard form of a quadratic equation. Now to how to identify whether the given equation or number is in a quadratic form or not. So simple ek hi criteria hum yaad rakhenge, कि एनी इक्वेशंस विच इज़ हैविंग ए पावर मैक्स पावर मैक्सिमम द डिग्री शुड बी ए टू. सो इन 4.1 एक्सरसाइज सपोज आई वांट टू फाइंड इट आउट वेदर दिस इक्वेशन एक्स प्लस वन होल दिस स्क्वेयर इज इक्वल टू 2x-3 वेदर इट इज ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन और नॉट. सो आई हैव टू सिंप्लीफाई दिस पर्टिकुलर थिंग्स एंड कैंसल फ्रॉम LHS टू RHS. Suppose I am expanding this as per the basic formula, a plus b whole this square. It is going to give me a x square plus 2x plus 1. Now I multiply with 2x minus 3, that is a 2x minus 6 ho jayega. Then 2x and 2x will get cancelled. So I am going to get a x square plus 7 is equal to 0. Hence, having a power of 2, then this equation is a quadratic equation. So in a general form I can write in the form of x square. Agar x ki term nahi hai, you can put 0 over there. So x square plus 0x plus 7 is equal to 0. So this equation is a quadratic equation first. Now second, x square minus 2x, bracket ke andar diya minus 2, 3 minus x. So x square minus 2x, 3 to the minus 6, agar minus or minus karenge plus 2x. x स्क्वेयर दो इस तरफ जाएगा माइनस 4x. वंस अगेन 6 आई एम शिफ्टिंग फ्रॉम LHS टू RHS. प्लस 6 इज इक्वल टू 0, हैंस क्वाड्रेटिक इक्वेशन. सो दिस ऑल्सो ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन. नाउ इन सम नंबर 3 आई एम वेरीफाइंग वेदर इट इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन और नॉट. सो देर इज नो नीड टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर, यू हैव टू जस्ट आइडेंटिफाई दैट. सो x माइनस 2, x प्लस 1 इज इक्वल टू x माइनस 1, x प्लस 3. सिंप्लीफाई करेंगे तो x स्क्वेयर प्लस x माइनस 2x माइनस 2. सो ऑन सिंप्लीफिकेशन आई एम गोइंग टू गेट x स्क्वेयर माइनस x प्लस माइनस 2. सेम वे ओवर हियर, x स्क्वेयर प्लस 2x माइनस 3. सो दिस इज गोइंग टू बिकम ए x स्क्वेयर एंड x स्क्वेयर कट हो जाएंगे दोनों तरफ से LHS एंड RHS. इसको मैं शिफ्ट करता हूँ, इट इज गोइंग टू गिव यू माइनस 3x. ये 2 इस तरफ जाएगा, देन इट इज इक्वल टू 1. Hence the equation is going to become 3x minus 1 is equal to 0. Hence not a quadratic equation, because x square means the degree of 2 is not there. So this is not a quadratic equation. Now number next, x minus 2, 2x plus 1 is equal to 2 x minus x plus 5. Plus 5 is there, so 2x square प्लस एक्स माइनस 4x, 2x स्क्वायर प्लस एक्स माइनस 4x माइनस 2. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो 2x स्क्वायर यहाँ पे होगा प्लस 5x यहाँ पे होगा और 5x विल बी देयर. नाउ 2x square and x square चले जाएंगे तो इट इज गोइंग टू रिमेन x square. दिस इज ए माइनस 3x एंड माइनस 2 वो हियर. तो ये जो था दैट टर्म विल बी ए 5x इस तरफ आएगा. सो आई टू चेंज ए लिटल बिट ओवर हियर, इट इज सम सिली मिस्टेक्स डन बाय मी. माइनस 3x माइनस 5x विल बी देयर माइनस 2. I am rewrite this equation. This is a x square
देन माइनस 3x और प्लस 5x इस तरफ आएगा, देन इट इज अ माइनस 5, माइनस 5 6 7 8, माइनस 8x होगा एंड माइनस 2 इज इक्वल टू 0, हैंस इट इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन. सो दिस इज ऑल्सो ए क्वाड्रेटिक बिकॉज इट इज हैविंग ए पावर ऑफ 2. नाउ नेक्स्ट 2x माइनस 1, x माइनस 3 इज इक्वल टू x प्लस 5, x माइनस 1. फर्स्ट नंबर विथ होल, सेकेंड विथ होल, फर्स्ट विथ होल, सेकेंड विथ होल. सो इट इज गोइंग टू गिव यू 2x स्क्वायर माइनस 6x माइनस x प्लस 3. इट इज गोइंग टू बिकम x स्क्वायर माइनस x प्लस 5x माइनस 5. सिंप्लीफाई कर देंगे, 2x स्क्वायर में से x स्क्वायर जाएगा, देन इट इज गोइंग टू बिकम x स्क्वायर 6 और x 7, 7 में से 4 रहेंगे यहाँ पे, 7 और 4, तो देन इट इज अ माइनस 3x, देन 3 एंड 5, देन इट इज इक्वल टू 8, इज इक्वल टू 0, हैंस दिस इज ऑल्सो ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन. सो यू हैव टू जस्ट आइडेंटिफाई वेदर इट इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन और नॉट, बट फॉर दैट यू हैव टू डू द प्रोसेस ऑफ सिंप्लीफिकेशन, देन यू शुड बी अवेयर अबाउट द बेसिक फॉर्मूला. नाउ वी आर गोइंग टू सी ए लिटल बिट हायर सम्स. एक्स स्क्वेयर प्लस 3x प्लस 1 इज इक्वल टू एक्स माइनस 2 का होल स्क्वेयर है, तो एक्स स्क्वेयर प्लस 3x प्लस 1. हियर यू हैव टू अप्लाई फॉर्मूला ए माइनस बी होल स्क्वेयर, तो ए स्क्वेयर माइनस 2ab प्लस बी स्क्वेयर. सो एक्स स्क्वेयर प्लस 3x प्लस 1, तो एक्स स्क्वेयर माइनस 4x प्लस, तो एक्स स्क्वेयर और एक्स स्क्वेयर कट हो जाएंगे, 4 5 6 7 7x, 4 इस तरफ जाएगा, माइनस 3 इज इक्वल टू 0, हैंस नॉट अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, बट बिकॉज इट इज नॉट हैविंग ए पावर ऑफ 2, एनी टर्म इज नॉट हैविंग ए पावर ऑफ 2, कैंसिल हो गए ना, सो दिस इज नॉट ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन. नाउ इन सम नंबर 6, एक्स प्लस 2 का होल द क्यूब है, 2x एक्स स्क्वायर माइनस 1. हियर यू हैव टू रिमेंबर द फॉर्मूला विच यू लर्न इन स्टैंडर्ड 9. इसको एक्सपांड करेंगे तो इट इज गोइंग टू गिव यू एक्स क्यूब 2 का क्यूब, दैट इज इक्वल टू 8. देन इट इज गोइंग टू गिव यू ए 6x स्क्वायर प्लस 12x. नाउ 2x क्यूब हो जाएगा माइनस 2x, सो इट इज गोइंग टू गिव यू एक्स क्यूब. ये यहाँ से इस तरफ आया तो मैं पूरे टर्म को इस तरफ लेके जा रहा हूँ, सो दिस टाइम यहाँ पे माइनस होगा, तो इट इज गोइंग टू गिव यू एक्स क्यूब, देन 12 और इस तरफ आएगा, देट इज अ माइनस 12 एंड माइनस 2, माइनस 14x, 6x स्क्वायर एल एच एस से आर एच एस पे लेके गए हैं, सो साइन विल बी ए माइनस बिकॉज फर्स्ट टर्म आई वॉन्ट टू पुट इन अ पॉजिटिव साइन, एंड देन 8 इज ओवर हियर, एल एच एस से आर एच एस गया माइनस 8. येट द डिग्री इज हैविंग ए पावर ऑफ 2 ओवर हियर, बट इससे भी ज़्यादा एक पावर है, दैट इज 3, हैंस इट इज अ पॉलिनोमियल, तो पॉलिनोमियल में चला जाएगा, तो इट इज नॉट ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन. तो मेन कंसेप्ट बिहाइंड दिस दैट पावर शुड बी ए सिंपली हाइएस्ट पावर ऑफ ए गिवन इक्वेशन शुड बी ए 2. नेक्स्ट दैट इज एक्स क्यूब माइनस 4x स्क्वायर माइनस एक्स प्लस 1, एक्स माइनस 2 का होल क्यूब करेंगे, एक्स क्यूब माइनस 4x स्क्वायर माइनस एक्स प्लस एक्स क्यूब, यहाँ पे वापस से सिंप्लीफाई करने पे मुझे मिलेगा दैट इज ए माइनस 8, दिस अ माइनस 6x स्क्वायर प्लस 12x. सिंप्लीफाई करेंगे वंस अगेन, एक्स क्यूब एंड एक्स क्यूब विल गेट कैंसल, ये दोनों कट हो गए. नाउ माइनस 4x स्क्वायर 6x स्क्वायर, इसको इस तरफ लेके जाऊंगा, 2x स्क्वायर. नाउ माइनस एक्स प्लस 12x, माइनस इस तरफ जाएगा, माइनस 13x, 1 एंड माइनस 8, दैट इज इक्वल टू 1, इस तरफ जाएगा, 8 और 1 9 हो जाएंगे. हैंस ऑन ए सिंप्लीफाइंग गिवन इक्वेशन इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन. सो बेस ऑन दिस यू आर एबल टू आइडेंटिफाई वेदर द गिवन इक्वेशन इज अ क्वाड्रेटिक और नॉट. नाउ सम बेसिक सम्स विच इज रिलेवेंट टू द इक्वेशन विच वी आर गोइंग टू सी. नाउ दिस ए स्टार्टिंग इन ए गिवन ऑन अ पेज नंबर इज 73, दिस योर पेज नंबर है, वेर यू टू ट्राई टू प्रिपेयर द इक्वेशन बाय योर ओन.
आई विल रीड द क्वेश्चन फर्स्ट एंड देन यू टू विल ट्राई टू सी ओवर हियर द सम नंबर वन. द एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर प्लॉट इज 528 मीटर स्क्वायर. द लेंथ ऑफ द प्लॉट इज इन मीटर इज वन मोर देन ट्वाइस इट्स ब्रेथ. वी नीड टू फाइंड द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ द प्लॉट. नाउ एज पर द गिवन कंडीशन ब्रेथ इज इक्वल टू एक्स मीटर. अब लेंथ के बारे में ये स्टेटमेंट दिया है ट्वाइस से एक ज़्यादा है सो इट इज गोइंग टू बिकम टू एक्स प्लस वन मीटर. नाउ व्हाट इज द एरिया. एरिया इज इक्वल टू लेंथ मल्टीप्लाई बाय लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ करूँगा तो एरिया का वैल्यू मुझे दे दिया दैट इज अ 528 मीटर स्क्वेयर. सो एरिया 528 इज इक्वल टू एक्स टू एक्स प्लस वन. सिंप्लीफाई करेंगे तो टू एक्स स्क्वेयर हो गया. देन इट इज गोइंग टू गिव यू ए एक्स 528 LHS से RHS लेके जाइए माइनस 528 इज इक्वल टू जीरो. सो दिस योर इक्वेशन. देर इज नो नीड टू सॉल्व जस्ट इन दिस एक्सरसाइज यू हैव टू प्रिपेयर दिस पर्टिकुलर थिंग्स बट इन एग्जाम्स दे आर आस्किंग फर्दर टू फाइंड इट आउट ब्रेथ एज वेल एज लेंथ दैट विल सी इन लेटर पार्ट ऑफ द एक्सरसाइज. नाउ सेकेंड द प्रोडक्ट ऑफ टू कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स. अब टू कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर बोला है तो फर्स्ट नंबर इज एक्स तो सेकेंड नंबर क्या हो जाएगा कंसेक्यूटिव है तो प्लस वन सो इट इज गोइंग टू बिकम एक्स प्लस वन. इज 306 क्या है इज व्हाट इज दैट प्रोडक्ट. प्रोडक्ट ऑफ कंसेक्यूटिव प्रोडक्ट इज इक्वल टू 306. प्रोडक्ट मीन्स क्या हुआ मल्टीप्लीकेशन. सम बोलेंगे तो एडिशन होता है प्रोडक्ट बोले तो मल्टीप्लीकेशन. सो एक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स प्लस वन इज इक्वल टू 306. आई विल मल्टीप्लाई विद दिस ओवर हियर तो एक्स स्क्वेयर प्लस एक्स माइनस 306 इज इक्वल टू जीरो. दिस इज माई फाइनल क्वाड्रेटिक इक्वेशन. सो यू हैव टू सॉल्व अप टू ओ हियर ओनली. ओके सो ये हमारा एक इक्वेशन क्रिएट हो गया. सॉल्व हम नहीं कर रहे दैट विल सी इट इन अ लेटर सेक्शन दैट आई हैड ऑलरेडी टोल्ड यू आफ्टर लर्निंग वन मेन फॉर्मूला. नाउ सम नंबर थ्री. रोहन्स मदर इज 26 ईयर्स ओल्डर देन हिम. रोहन की मम्मी का एज 26 साल ज़्यादा है रोहन से. व्हाट इज द एज ऑफ द रोहन इज इक्वल टू एक्स और मदर का एज 26 साल ज़्यादा तो एक्स प्लस 26 एज पर द कंडीशन नंबर वन. द प्रोडक्ट ऑफ देयर एज थ्री ईयर्स फ्रॉम नाउ मीन्स आफ्टर थ्री ईयर्स. तीन साल के बाद अगर बात करता हूँ तो x के अंदर भी तीन ऐड हो जाएंगे. मदर्स की एज के अंदर क्या होगा x प्लस 26 प्लस 3. नाउ द टोटल इज गोइंग टू बिकम x 26 प्लस 3 इज इक्वल टू 29. नाउ नेक्स्ट कंडीशन इज विल 3 इयर्स फ्रॉम नाउ विल बी 360. क्या प्रोडक्ट. प्रोडक्ट नाउ प्रोडक्ट ऑफ द एज सो आई हैव टू मल्टीप्लाई x प्लस 3 मींस दिस टर्म एंड दिस टर्म. प्रोडक्ट कितना हो जाता है 360 तो x प्लस 3 x प्लस 29 इज इक्वल टू 360. सो आई विल हैव टू मल्टीप्लाई एक्स स्क्वेयर देन 3x देन 29x एंड 29 3 इज इक्वल टू 87 इज इक्वल टू 360. सिंप्लीफाई करेंगे एक्स स्क्वेयर 29 30 31 32 तो 32x ये LHS से RHS पे जाएगा माइनस 273. दिस इज माई क्वाड्रेटिक इक्वेशन. यू हैव टू रिमेंबर दिस. ये जो पार्ट है दैट इज अ स्किल बेस्ड. फॉर दैट यू हैव टू ब्रेक डाउन द स्टेटमेंट देन ओनली यू आर एबल टू प्रिपेयर इन ए प्रॉपर वे. नेक्स्ट अ ट्रेन ट्रेवल्स अ डिस्टेंस ऑफ 480 किलोमीटर एट अ यूनिफॉर्म स्पीड. इफ द स्पीड हैड बीन 8 किलोमीटर पर आवर लेस देन इट वुड हैव टेकन 3 आवर मोर टू कवर द सेम डिस्टेंस. वी नीड टू फाइंड द स्पीड ऑफ द ट्रेन. अब ये बहुत ही सम्स जो है थोड़ा हमारे लिए अलग टाइप का हो जाता है. यहाँ पे हमें फिजिक्स के जो फॉर्मूला है दैट वी हैव टू अप्लाई स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम. अगर मुझे डिस्टेंस ढूंढना है डिस्टेंस LHS से RHS पे लेके जाऊँगा स्पीड मल्टीप्लाई बाई टाइम. वी आई वॉन्ट टू फाइंड टाइम देन स्पीड यहाँ पे आ जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड. ये तीनों तीन फॉर्मूला कहीं ना कहीं आपको यूज़ करने के लिए आएंगे. सो प्लीज़ रिमेंबर दिस. दिस पार्ट यू लर्न इन स्टैंडर्ड 9th
in a part of the physics. Now, time taken to travel, 480 किलोमीटर ट्रैवल करने के लिए उसे x आवर्स लगे हैं, तो मैं क्या करूँगा, दैट इज अ डिस्टेंस, तो 480 अपन x आवर्स हो जाएंगे, तो दिस विल बी द टाइम. नाउ व्हाट इज द स्पीड ऑफ द ट्रेन, इज यहाँ पे दिया हुआ है, रिपीट करिए एक बार स्टेटमेंट में. इफ द स्पीड हैड बीन 8 किलोमीटर पर आवर लेस, तो x जो है उसके अंदर से 8 लेस किया किलोमीटर पर आवर, तो एज पर कंडीशन क्या हो जाएगा, 4/80/x+3, तो जो स्पीड है मल्टीप्लाई बाय टाइम इज इक्वल टू डिस्टेंस, तो स्पीड हमारा कितना आया था, x-8. आई एम राइटिंग ओवर हियर, कंडीशन के हिसाब से टाइम विल बी ए 4/80/x+3 इज इक्वल टू डिस्टेंस 480. सो हियर इफ आई डू द सिंप्लीफिकेशन, यानी फर्स्ट नंबर विथ वोल ब्रेकेट, सेकेंड नंबर विथ वोल ब्रेकेट, एंड यू हैव टू चेंज द साइन, सो यू गेट अ 480, एक्स और एक्स कट हुए, देन 3x, एट पुट इट ओवर हियर, देन 480 मल्टीप्लाई बाई 8, दैट इज 3840, ये एक्स जो डिनोमिनेटर में लग गया है यहाँ पे, देन 8 3 24 माइनस, ओके दैट इज इक्वल टू 480. नाउ 3x ये वाला टर्म माइनस ये 480, मैं यहाँ पे से डायरेक्ट कट कर रहा हूँ 480, दिस 24 जो है वो मूव हो जाएंगे, तो 3x माइनस 3840/x इज इक्वल टू 24. नाउ ये जो है वो डिनोमिनेटर में है, सो टू रिमूव दैट आई हैव टू टेक द एलसीएम, सो इट इज गोइंग टू गिव मी इक्वेशन 3x² -24x -3840. नाउ इफ यू ऑब्जर्व दिस इक्वेशन वेरी केयरफुली, दिस इक्वेशन इज डिविजिबल बाय 3, सो आई हैव टू सॉल्व इट ऑन अ फर्दर, सो व्हाट आई हैव टू डू, आई हैव टू 3x² -24x -3840 डिवाइड होल इक्वेशन बाय 3, सो आई एम गोइंग टू गेट x² 8 3 24, तो 8 यहाँ पे मैं डिवाइड करूँगा, तो 1 2 8 and 0 इज इक्वल टू 0. सो यू हैव टू रीच अप टू ए दिस पर्टिकुलर इक्वेशन, देन एंड देन ओनली यू आर एबल टू सिंप्लीफाई इन द फॉर्म ऑफ ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन. हियर वी आर फिनिशिंग दिस पर्टिकुलर पार्ट. हियर दिस एक्सरसाइज इज वेरी सिंपल, बट फॉर दैट यू हैव टू रिमेंबर सर्टेन ए फॉर्मूला, एंड यू हैव टू रिमेंबर इट इन ए हाउ यू आर राइटिंग एवरीथिंग. सो आई एम रिक्वेस्टिंग यू टू सॉल्व अप टू ए एग्जाम्पल नंबर 1 एंड एग्जाम्पल नंबर 2 एज होमवर्क विथ 4.1 क्वेश्चन नंबर 2 विल बी योर होमवर्क. सो इफ यू हैव एनी डाउट प्लीज कॉन्टेक्ट मी ऑन माई मोबाइल नंबर 9638229462. Okay, thank you very much for being with us on a next session. We are going to learn exercise number 4.2. Thank you very much.